नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित कुमार और आप देख रहे हैं फ्री हिंदी ऑनलाइन टेक। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और प्रेस करें इस बेल नोटिफिकेशन को और सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले हमारे वीडियो का सभी। हेलो दोस्तों, यदि आपके भी लैपटॉप में इस प्रकार से प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, कि मैंने यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस देख चुका हूँ पर किसी ने ये बातें अभी तक नहीं बताई है। मैंने बहुत लगभग 200 से ज़्यादा वीडियो को वॉच कर चुका हूँ, लेकिन ये चीज़ें प्रॉब्लम सॉल्व नहीं किया किसी ने। देखिए, जैसे कि यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, जब हम स्पीकर पे यहाँ क्लिक करते हैं, देखिए साउंड स्पीकर पे, ठीक है, ये देखिए मिक्सर, तो इस प्रकार से खुल जाता है, ठीक है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि इसमें ये डिफ़ॉल्ट हो गया है। और डिफ़ॉल्ट क्या हुआ, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, देखिए कि स्पीकर एंड हेडफोन, ठीक है, ये दोनों पे वर्क करता है। कि अगर आप म्यूज़िक प्ले करते हो तो ये देखिए, मैं अभी एक म्यूज़िक प्ले करके आपको दिखाता हूँ। ये चलिए, VLC हमने ले लिया, ठीक है, और कोई गाना हमने इसको उठा लिया, ठीक है। देखिए ये गाना स्पीकर लैपटॉप पे भी चल रहा है, ठीक है, ये देखिए। और हमने यहाँ एक स्पीकर लगाया, इस पे भी ये गाना बज रहा है। अभी देखिए मैंने इसको ऑक्स केबल पे, ये देखिए मैंने लगाया है, ठीक है, सॉरी, ये देखिए ऑक्स केबल को हमने यहाँ पे फिट कर दिया, देखिए ऑक्स केबल लग गया, ठीक है। ये गाना इसमें भी चल रहा है, इसमें, ठीक है, और यहाँ भी चल रहा है, ये देखिए, ठीक है, मतलब दोनों जगह ये गाना चल रहा है। देखिए ये यहाँ इस जगह चल रहा है, ठीक है, ये स्पीकर लैपटॉप वाले स्पीकर में गाना चल रहा है, ठीक है, ये देखिए। और उसके बाद साउंड पे आइए तो साउंड पे भी चल रहा है, ये देखिए यहाँ भी आवाज़ दे रहा है, मतलब ये दोनों चल रहे हैं, ये भी चल रहा है, ठीक है, ये भी गाना चल रहा है और इसमें भी गाना चल रहा है, ठीक है, इसमें भी। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, बने रहिए इस वीडियो में, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। फिर ये काफ़ी हेल्पफुल करेगा आपको वीडियो, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू, जय हिंद। आपको करना क्या है, इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है स्टार्ट पे, यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, सॉरी, स्टार्ट एंड यहाँ देखिए कंट्रोल पैनल, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको दिखाई देगा यहाँ पर एक साउंड, ठीक है, साउंड पे क्लिक करेंगे। साउंड पे क्लिक करेंगे जैसे ही इन दोनों को डिफ़ॉल्ट कर देंगे, यहाँ देखिए डिफ़ॉल्ट कम्युनिकेशन और डिफ़ॉल्ट डिवाइस, ठीक है। अगर नहीं होता है तो इस पर राइट क्लिक करिए, ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन में जाइए, सॉरी एक मिनट, हाँ देखिए यहाँ प्रॉपर्टीज़ कर लीजिए और इसके बाद इस ड्राइवर को ही यहाँ से अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है। इसको अनइंस्टॉल करने के बाद एक मिनट मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि अनइंस्टॉल कैसे। तो दोस्तों यहाँ से डिलीट कर देना है इस ड्राइवर को। डिलीट करने के बाद फिर से आपको यहाँ स्पीकर पे जब आएंगे, ठीक है, यहाँ नीचे कॉर्नर में यहाँ देखिए स्पीकर पे जब आएंगे तो यहाँ इस पर टैप करेंगे तो आपको एक डिफाइनर का ऑप्शन आएगा, ठीक है, डिफाइन करने के लिए। तो उस पर डिफाइनर पे क्लिक करेंगे तो वहाँ से रिकवर के लिए देगा, तो आप रिकवर करेंगे तब आपका साउंड जो है डिफ़ॉल्ट से हट जाएगा और आपका स्पीकर पे भी और लैपटॉप पे एक साथ नहीं बजेगा, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें। थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित कुमार और आप देख रहे हैं फ्री हिंदी ऑनलाइन टेक। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और प्रेस करें इस बेल नोटिफिकेशन को और सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले हमारे वीडियो का सभी।